बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन बड़ी देर से मुसलसल खुश्क और शदीद सर्द मौसम के बाद बारिशों के मुंतज़र किसान वेदर लवर्स के लिए कराची तक कश्मीर बारिशों के ताकतवर सिलसिले की नवीद। ताहम नाजरीन आइंदा 72 घंटों के दौरान मज़ीद बारिश, बर्फ़बारी, ठंडी हवाओं, मैदानी इलाकों में कोहरा और धुंध की वापसी के हवाले से भी बड़ी अपडेट के साथ हाजिर हूँ। ताहम वेदर लवर्स मौसम की हर खबर से लम्हा बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर दीजिएगा। आपके ताउन का बेहद शुक्रिया। नाजरीन, सबसे पहले सुबह पंजाब के मौसम की बात करें तो सुबह पंजाब के इंतहाई शुमाल मशरक़ी इलाके जिसमें पोटवा रीजन के बेशतर अजला, मंडी बहाउद्दीन, सियालकोट सेक्टर, गुजरांवाला डिवीज़न और लाहौर के कुछ इलाके शामिल हैं। मतलब जुज़वी तौर पर अबरआलूद रह सकता है। बाज़ पॉकेट्स में सूरज भी निकल सकता है। इक्का दुक्का मकामात पर बारिश के इम्कान। ताहम नाजरीन, इस दौरान जनूबी और वस्ती पंजाब जिसमें खसूसन दीपालपुर, ओकाड़ा, फैसलाबाद, जंग, ये जो कॉटन बेल्ट है या कह सकते हैं आलू और चावल की काश्त के इलाके हैं, इन इलाकों में सूरज निकल सकता है। सुबह के औकात में धुंध भी पड़ सकती है। सूरज निकलते ही धुंध छट जाएगी। बारिशों के इम्कान मौजूद नहीं। तो हम नाज़रीन, इस दौरान मुल्तान, डेरा गाजी खान, चोलिस्तान, रहीम यार खान, कोट मिटन समेत इंतहाई जनूबी इलाकों में भी मतलब साफ मौसम खुश्क रहेगा। जबकि नाज़रीन, इसी दौरान कराची, जैकबाबाद, लड़काना, शहीद बेनज़ीराबाद, कंबर, शहदाद, कोट के इलाकों में मतलब साफ मौसम खुश बारिश के खतरे का इम्कान मौजूद नहीं। जबकि नाजरीन, इसी दौरान गवादर और उससे मुल्का जनूबी बलूचिस्तान के भी बेशतर इलाकों मतलब साफ मौसम खुश्क। जबकि क्वेटा और उससे मुल्का शुमाल मशरक़ी बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा के बलाई वस्ती इलाका जात, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान के भी बाज़ इलाकों में मतलब जुज़वी तौर पर अबरआलूद कमज़ोर मगरबी सिस्टम के ज़ेर असर इन इलाकों में बारिश और बुलंद पहाड़ों पर बर्फ़बारी का सिलसिला जारी रहेगा। यकीनन नाजरीन, जहाँ तक एक तगड़े सिस्टम की बात है तो इंशाअल्लाह ताला 20 जनवरी के बाद बारिशों का एक ताकतवर मगरबी सिस्टम एक्टिव होगा। कराची तक कश्मीर मुल्क के बेशतर इलाकों को मुतासर करेगा। कौन से इलाकों में कब और कितनी बारिश रिकॉर्ड हो पाएगी, वक्त करीब आते ही मज़ीद अपडेट किया जाएगा। हाजिर होंगे नई रिपोर्ट के साथ। इजाज़त दीजिए। अल्लाह।